So we will discuss about the water barometer. So barometer is the device which help to measure the atmospheric pressure. बैरोमीटर मोस्टली हम इसके अंदर यूज़ करते हैं मर्क्यूरी का, और बाय हेल्प ऑफ मर्क्यूरी वी फाइंड द एटमॉस्फेरिक प्रेशर एट 0 डिग्री दिस वन. बट आप सपोज करें अगर हम मर्क्यूरी के प्लेस पर अगर वाटर यूज़ करते हैं, और लेट वी कंसिडर दिस इज़ द अर्थ एंड वी हैव टू फाइंड द एटमॉस्फेरिक प्रेशर. सो आपको ये पता होना चाहिए कि हमें एक हाइटेड कॉलम चाहिए रहता है. बैरोमीटर में जब हम मर्क्यूरी लेते हैं तो उसका में उसकी हाइट होती है 76 सेंटीमीटर, या 0.76 × 10⁻²⁰ मीटर. बट अगर हम बैरोमीटर में वाटर यूज़ करें, सो हमें एटमॉस्फेयर के सपोर्ट से वाटर का कॉलम कितना हम यूज़ कर सकते हैं, यही हमारी आज इसका डिस्कशन है कि हाइट जो हमें फाइंड करना है वो उसकी हाइट क्या होगी. सो इसके आसपास आप एटमॉस्फेयर समझिए और ये वाटर कॉलम समझिए. एंड नाउ यू हैव टू फाइंड द हाइट ऑफ दिस वाटर कॉलम. सो अगर हम यूज़ करते हैं ये कॉन्सेप्ट, तो देखिए वाटर कॉलम की हाइट क्या होगी. अगर हम बैरोमीटर में वाटर अगर फिल करते तो उसकी हाइट कितना बड़ा बैरोमीटर हमें यूज़ करना होगा. सो दिस इज़ द फॉर्मूला ऑफ द प्रेशर, एंड रो इज़ द डेंसिटी ऑफ वाटर, एच वी हैव टू फाइंड, जी 9.8, एंड प्रेशर ऑलरेडी गिवन दैट. सो वी विल यूज दिस डेटा एंड वी विल फाइंड द वाटर कॉलम हाइट. सो लेट इन प्लेस ऑफ वी 1.013 × 10⁵ एटमोस. अगर हम रो की बात करते हैं तो देखिए इसका जो रो होता है वो 10⁻³, एच एज इट इज एंड 9.8. सो इफ वी कैलकुलेट दिस वैल्यू 1.013 × 10⁵, नाउ रेस्ट टू वैल्यू विल कम इन डिनोमिनेटर. सो 10⁻ एंड 9.8 एंड इक्वल्स टू एच. सो इफ वी कैलकुलेट द एंटायर वैल्यू, सो द वैल्यू ऑफ एच अराउंड 0.3 मीटर. सो यू कैन अज्यूम दैट कि इतना बड़ा वाटर कॉलम अगर आपको लेना है, 10⁻³ इज अ वेरी बिग हाइट फॉर एज अ डिवाइस. सो इट इज़ वेरी डिफिकल्ट टू arrange the water column 10.3 with the support of the atmosphere. That's why mostly we use the mercury, not for the water, to measure the atmospheric pressure. So because of this reason, because of this height, हम जो use करते हैं water barometer, वो feasible ही नहीं है कि हम उसको इतना handle कर सकें. इसलिए हम mercury सबसे best होता है atmosphere का pressure find करने के लिए. मर्क्यूरी इज़ द गुड.